कि आपको सिर्फ यूनिवर्सल इमोशन पर ही टैप करना है। अगर आप यूनिवर्सल इमोशन पर टैप नहीं कर रहे फिर आप नहीं कर पाएंगे, आपको सिर्फ यूनिवर्सल इमोशन। हर बात का ना एक यूनिवर्सल और एक पर्सनल पहलू होता है, मतलब मेकिंग पर्सनल यूनिवर्सल। इसलिए इश्क जो है वो हमारी शायरी में इतना नुमाया क्यों है, क्योंकि वो जाती भी है, यूनिवर्सल सबको होता है। अच्छा अक्षय भाई, ये इश्क लफ्ज जो है इसका क्या एटिमोलॉजी है? शौक से। मैंने एक अरबी खातून से कुछ दिन पहले ऐसी बात मुलाकात हुई कहीं, तो मैं उनसे पूछने लगा, तो मतलब खैर वो अल्जीरियन थी और उनका वैसे भी उनकी तरबियत ज़्यादा फ्रेंच में हुई थी, मगर उनकी जो मादरी जबान है वो अरबी से निकली हुई है, एग्जैक्ट अरबी नहीं है। तो हमने उनसे पूछा कि मतलब आपके यहाँ लव को क्या कहते हैं, उन्होंने कहा हुब। हाँ ठीक है। तो फिर मैंने कहा कि इश्क नहीं कहते, तो कहते हैं कि इश्क हमारे यहाँ बस ऐसी ज़िंदगी के माने में इस्तेमाल होता है। ये इसमें कोई मसला नहीं है, क्या होता है ना कि जबान में जो ट्रेवल करते हैं, देखिए अगर दिख गया ने मुकर्रर कर दिया है नीलकंठ, राम वालिद ने मुकर्रर कर दिया है नीलकंठ, जहरे हस्ती से गला तर करना पड़ता है हमें। अच्छा जो मजमून नीलकंठ के शेर का था, ऐसे ही मजमून पे मेरा एक शेर है कि याद नहीं आ रहा क्या था वो, कुचल दूं पाए कजा से अब इसकी गर्दन में, कुचल दूं पाए कजा से अब इसकी गर्दन में, के बार बार ये नागिन हयात दस्ती है। हम के आबाद कहकशां की तरह, हम के आबाद कहकशां की तरह, और तन्हा है आसमां की तरह, दिल के सहरा में हाय अब के भी, दिल के सहरा में हाय अब के भी, फसले गुल आई इम्तहां की तरह। सुनाओ, मैं अपना कोई अपना गजल का एक मतलब और एक शेर पेश कर रही हूँ कि किसी बस्ती की एक बहरी गली से जा रही हूँ मैं, ये मेरा ख्वाब है या सच में ठुमरी गा रही हूँ मैं, कहीं दीदावरी मेरी कहीं जलवागिरी उसकी, या हर सू छा रहा है वो या हर सू छा रही हूँ मैं, कि किसी बस्ती की एक बहरी गली से जा रही हूँ मैं, ये मेरा ख्वाब है या सच में ठुमरी गा रही हूँ मैं, कहीं दीदावरी मेरी कहीं जलवागिरी उसकी, या हर सू छा रहा है वो या हर सू छा रही हूँ मैं। कभी फूलों भरी एक पालकी खाली पलट आए, कभी फूलों भरी एक पालकी खाली पलट आए, कभी वो खुद ही आ जाए जिसे बुलवा रही हूँ मैं। बहुत शुक्रिया। कलाम तो मेरे पास कुछ ताज़ा ऐसा लिखा हुआ नहीं है, मैं मुझे आपको एक मिनट देना पड़ेगा सर। तब तक पल्लो सुना। हाँ तब तक हाँ कुछ भी तुम अच्छी कोई भटक रहा हूँ सुना दो। तुम्हारी दुनिया के बाहर अंदर भटक रहा हूँ मैं, बादे तड़के जहाँ यहीं पर भटक रहा हूँ। मैं तुझसे मिलने समय से पहले पहुँच गया था, सो तेरे घर के करीब आकर भटक रहा हूँ। मैं एक खाना बदोश हूँ जिसका घर है दुनिया, सो अपने कांधों पे लेके ये घर भटक रहा हूँ। मैं हर कदम पर संभल संभल कर भटकने वाला, भटकने वालों से काफी बेहतर भटक रहा हूँ। बहुत शुक्रिया। तुम्हारी दुनिया के बाहर अंदर भटक रहा हूँ मैं, बादे तड़के जहाँ यहीं पर भटक रहा हूँ। मैं तुझसे मिलने समय से पहले पहुँच गया था, सो तेरे घर के करीब आकर भटक रहा हूँ। मैं एक खाना बदोश हूँ जिसका घर है दुनिया, सो अपने कांधों पे लेके ये घर भटक रहा हूँ। मैं हर कदम पर संभल संभल कर भटकने वाला, भटकने वालों से काफी बेहतर भटक रहा हूँ। बहुत शुक्रिया। शेर सुनाने। यादें बना रहे हैं। रात अपनी सियाही को अफसरदा चेहरों पे मल जाएगी और खामोशी आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ निकल जाएगी, डूबते ही तेरे दिल से पानी का डर भी निकल जाएगा, तेरे सर पे जो छाई हुई है बला वो भी टल जाएगी। यादें बना रहे हैं। रात अपनी सियाही को अफसरदा चेहरों पे मल जाएगी और खामोशी आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ निकल जाएगी, डूबते ही तेरे दिल से पानी का डर भी निकल जाएगा, तेरे सर पे जो छाई हुई है बला वो भी टल जाएगी। एक शोर सरे दीदे तर होता हुआ है, सीने में कोई खाक बसर होता हुआ है,
एक शोर सरे दीदे तर होता हुआ है, सीने में कोई ख्वाब बसर होता हुआ है, देखें कि कहीं वसल की बाजी न पलट जाए, ये मारके जुल्फ तो सर होता हुआ है। हैरान हूँ कि ये जिंदगी कुछ ऐसी रवा है, देखूं के चलूं साथ के पूछूं कि कहाँ है, और बैठे हैं हम एक खाक हुए घर के खंडर में, आँखों में तेरे ब्रांड की सिगरेट का धुआं है, और उस मोड़ से दिखता है हिरन एक सुनहरा, उस मोड़ तलक जाने को एक कुएं सगा है, ये शहरे मोहब्बत है जबां काट के आओ, या बद कहीं करने के लिए आहो फुगा है, और है जिंदगी और मौत का सामान मयसर, बैठे हैं तसल्ली से के आंगन में कुआं है। और आखिरी शेर है कि दो चार कदम साथ चले इससे ज्यादा का ताबो तहमुल मेरी जान तुझ में कहाँ है। घर की वसत बढ़ाने लगते हैं, घर की वसत बढ़ाने लगते हैं, इतने मेहमान आने लगते हैं, जिसको हंसना उदास करता है उसको सब गुदगुदाने लगते हैं। तुम्हारे कांधे पे बैठी तितली बहुत दिनों से महक रही है, बहुत दिनों से ख्याल में हूँ मैं भर के मुट्ठी में इसको अपनी, हवा में ऊंचा उड़ा दूँ और फिर दुआ में तुमको खुदा से मांगूँ। तुम्हारी जुल्फों में जाने कितने वो पिछली शब के उदास जुगनू सियाह होकर बुझे पड़े हैं, तुम्हारी ठोड़ी पे हल्का हल्का भंवर जो है ना, इसी ने मेरे ये रात दिन की तमाम दुनिया करे है परवरिश। तुम्हारे कांधे का एक दिल जो तुम्हें भी अब तक मिला नहीं है, कहो तो उसको मैं ढूंढ लूँ और नया सा उसको भी नाम दे दूँ, बता दूँ दुनिया को ये कि प्लूटो वजूद में है, यहीं पे है। तुम्हारे कांधे से बाजुओं तक जो एक झरना रुका पड़ा है, मैं उंगलियों ही से उसको बताऊँ उसका जो रास्ता है, और उंगलियों और बताऊँ उसका जो रास्ता है हथेलियों पर तुम्हारे जो पांच दरिया, नहीं मेरे को भी नहीं याद तुम्हारे हाथों की, अरे कुछ हथेलियों पर जो पांच दरिया बटे हुए से उदास है ना, और उंगलियों पर जो पांच दरिया बटे हुए से उदास है ना, हथेलियों में मैं भर के उनको समंदरों में उतार दूंगा, अगर तुम आओ जो हाथ मेरे मैं तुमको कुछ हद सवार दूंगा, मुझे भी अब तक मिला नहीं जो वो तुमको सारा मैं प्यार दूंगा। तुम्हारे कांधे पे बैठी तितली बहुत दिनों से महक रही है। कुछ अपना सुनाइए कला सर। एक गजल के कुछ शेर सुनाता हूँ सर। एक मतलब है कि पुरानी गजल है उसके शेर सुनाता हूँ कि सियाह रात की सरहद के पार ले गया है, सियाह रात की सरहद के पार ले गया है, अजीब ख्वाब था आंखें उतार ली गई है, अब जो खल्क में मजनू के नाम से मशहूर वो मेरी जात से वहशत उधार ली गई, सब आबशार पहाड़ों को दे दिए मैंने, सभी शराब मेरे रेगजार ले गया, विसाल हिज्र के सब फैसले उसी के हैं, वो मुझसे मेरे सभी इख्तियार ले गया। इस गजल में तो यही शेर याद आ रहे हैं। बहरहाल बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। मतलब है कि पुरानी गजल है उसके शेर सुनाता हूँ कि सियाह रात की सरहद के पार ले गया है, सियाह रात की सरहद के पार ले गया है, अजीब ख्वाब था आंखें उतार ली गया है, अब जो खल्क में मजनू के नाम से मशहूर वो मेरी जात से वहशत उधार ले गया, सब आबशार पहाड़ों को दे दिए मैंने, सभी शराब मेरे रेगजार ले गया, विसाल हिज्र के सब फैसले उसी के हैं, वो मुझसे मेरे सभी इख्तियार ले गया। हमारे साथ भी गुजरे हुए
लाइनें आगे पीछे कर दी जज्बात में आके हो जाता साए बाहर निकल गया हमारे साथ भी गुजरी हुई रातों के साए मेरे हमराह भी रुसवाई हैं हाँ मेरे हमराह भी रुसवाई हैं मेरे माँ ये सब इनकी भोगी हुई भोगे हुए अचार से कैसे हुई